ये लड़की अपने बॉयफ्रेंड से वीडियो कॉल बात कर रही होती है, तो ये नौकरानी आईना में पूरा माजरा दिखा रही होती है। इसके फौजी पति को तो इसकी पति बोलता है जितना अपना फोन दिखाना, तो ये लड़की बोलती है वो सेठ मेरा फोन तो ऑफ हो गया, मैं चार्ज में लगा के देती हूँ तुम्हें। तो ये फौजी बोलता है तुम तो अपने दोस्त के घर जाना था, कब जाओगी? तो ये लड़की बोलती है अभी थोड़ी देर में जाऊंगी, रेडी तो हो गई हूँ। तो ये बेचारा फौजी चल जाता है, तो अपनी बॉयफ्रेंड के फोन कर देती है आने के लिए और इस नौकरानी को घर भेज देती है और इसका बॉयफ्रेंड भी आ जाता है। लेकिन इसके बाद इस लड़की के साथ बहुत बुरा हुआ दोस्तों। उसे देखने के लिए इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में जय माता दी जरूर लिख दो, आपके साथ मंगल होगा। और दोनों के रंगों हाथ पकड़ लेता है, घर से भी निकाल देता है।